Just for revision, what is DNA? What is the full form of DNA? Answer me. We are discussing heredity, and yesterday we have studied till genotype, phenotype. So now tell me, what is DNA? Am I not audible to you? You can unmute yourself and tell me the answer. What is DNA? What is the full form of DNA? Don't you revise at home what is explained? In every class, whatever topic is explained, it is a personal duty of student to revise that through your NCERT, through internet or reference book. So deoxyribonucleic acid is DNA. And what is its importance? What is its function? It carries genes, okay? So deoxyribonucleic genetic material present in the nucleus of the cell. Okay, it is present in the nucleus of cell. Now, what is we can say genotype and phenotype? This we also have studied. Genotype. Phenotype. What is the definition of genotype and what is the definition of phenotype? You can unmute and you can tell me the definition. And you can write in the chat also if you want. Answer fast. Quickly answer the question. What is genotype and what is phenotype? Tell me, what is genotype and what is phenotype? What is genotype? Yes, Milan. Milan has written, a genotype refers to genetic characteristic of, and phenotype refers to physical characteristics. Okay. Genetic characteristics, that means genetic combination, alleles combination. Genetic characteristics means genetic composition, okay, which alleles are present on the chromosome. That is genetic characteristics. So you have to clearly mention. The genotype is the genetic composition. Or constitution, any word you can use. Composition. What is the genetic or simply genetic makeup? What is the genes made of? Which combination is there? Genetic combination, many words you can use. Phenotype is physical appearance. Physical appearance. So genotype is responsible, genotype is responsible for a particular phenotype. Particular type of genotype is responsible for a particular type of phenotype. Okay? Kyunki gene ki combination hai, gene ki jo bhi combination hai, wo wahi tarah ka phenotype or physical appearance banayegi. Usi tarah ka physical appearance organism mein show hoga. जैसी भी जीन्स की कॉम्बिनेशन किसी ऑर्गेनिज्म में होगी. ओके, फिर हमने देखा था कि एग्जांपल्स देखे थे जीनोटाइप और फीनोटाइप के. राउंड सीड इज द फीनोटाइप. ओके, राउंड सीड इज द फीनोटाइप.
what can be the genotype of round seed? The round seed is phenotype. So what is the genotype? What is genotype of this round seed? मटर का सीड राउंड है. अब इसका जीनो, ये तो फिनोटाइप है, हमें दिख रहा है मटर गोल है, राउंड है, बट इसका जीनोटाइप क्या हो सकता है, किस रीजन की वजह से ये राउंड हो सकता है? व्हाट कैन बी द जेनेटिक कॉम्पोजिशन दैट इज मेकिंग द सीड राउंड? मैम मैं आए. यस टेल मैम. कैपिटल आर, कैपिटल आर, कैपिटल आर, स्मॉल आर. कैपिटल आर, कैपिटल आर, कैपिटल आर, स्मॉल आर. तो इस तरीके से आपका दो जीनोटाइप्स आपके हो सकते हैं. ठीक है, तो करेक्ट, सही बताया दक्ष ने. आप और भी सारे बच्चे ट्राई करा करो बताने के लिए. ठीक है, राउंड का अपोजिट होता है रिंकल्ड, रिंकल्ड सीड होता है. तो उसमें कर्व्स होते हैं, राउंड नहीं होता, वो रिंकल्ड होता है, थोड़ा कर्वी और वेवी होता है, और ये कंप्लीट राउंड होता है, राउंड सीड. तो अब रिंकल्ड का क्या होगा? व्हाट विल बी द जीनोटाइप ऑफ रिंकल्ड सीड? मैम स्मॉल आर, स्मॉल आर, स्मॉल आर, स्मॉल आर. तो इसमें दोनों एलील्स क्या होंगी? रिसेसिव वाली होंगी. तो यहाँ तक मैं समझती हूँ आपको जीनोटाइप का समझ में आ गया होगा. जीन की कॉम्बिनेशन होती है, और फिनोटाइप मतलब फिजिकल अपीयरेंस होती है. तो अब इसके बाद क्या है, यहाँ पर टर्मिनोलॉजी सब फिनिश हो जाती है, जो भी आपको यूज होंगी. आप जीन जानते हो, एलील जानते हो, हेट्रोजाइगस जानते हो, होमोजाइगस जानते हो, डोमिनेंट एलील जानते हो, रिसेसिव एलील जानते हो. जो डोमिनेंट एलील होती है ये कैपिटल लेटर से शो होती है. जैसे यहाँ राउंड सीड डोमिनेंट है, तो डोमिनेंट ट्रेट है शेप का, सीड की शेप का, तो वो कैपिटल आर से शो होता है. जो रिंकल्ड होती है वो उसी लेटर से, उसी अल्फाबेट के स्मॉल केस से, स्मॉल लेटर से यूज होती है. तो रिंकल्ड आप देख रहे हो स्मॉल आर से शो कर रहे हैं, और राउंड को कैपिटल आर से शो कर रहे हैं. तो दिस इज हाउ वी शो द डोमिनेंट एलील. डोमिनेंट एलील हमेशा अपने आप को एक्सप्रेस करती है. डोमिनेंट एलील की डेफिनेशन क्या बन गई इस तरीके से? राउंड इज द डोमिनेंट ट्रेट, कंट्रोल इज अ डोमिनेंट ट्रेट. एंड डोमिनेंट की डेफिनेशन, व्हाट विल बी द डेफिनेशन ऑफ नाउ डोमिनेंट एलील? डोमिनेंट एलील किसको कहेंगे? डोमिनेंट एलील किसको कहेंगे, किस एलील को या किस जीन के फॉर्म को डोमिनेंट कहेंगे? हाउ विल यू डिफाइन? डेफिनेशन आपके अंडरस्टैंडिंग से बनती है. अगर आप किसी चीज को समझते हो तो आप उसे डिफाइन कर सकते हो. जरूरी नहीं है बुक की डेफिनेशन ही आपको याद करनी है, आप अपने तरह से फ्रेम भी कर सकते हो डेफिनेशन. तो हु वांट्स टू आंसर दिस? डोमिनेंट एलील की डेफिनेशन क्या होगी? व्हाट कैन बी द डेफिनेशन ऑफ डोमिनेंट एलील? जो कि दूसरी डिफरेंट एलील के प्रेजेंस में भी खुद को ही एक्सप्रेस करे. ठीक है, जैसे अगर ये केस होता है, एक कैपिटल आर है, ठीक है, और एक स्मॉल आर है, तो अगर ये हेट्रोजाइगस फॉर्म में है, ठीक है, एलील की कॉम्बिनेशन हेट्रोजाइगस फॉर्म में, मतलब दो डिफरेंट एलील हैं. हेट्रोजाइगस कल बताया था, ऐसी कॉम्बिनेशन जीनोटाइप की जिसमें दोनों एलील अलग हों. तो इस केस में भी अगर जो एलील अपने आप को एक्सप्रेस कर रही है, हेट्रोजाइगस होने पर भी ये वाला सीड फिनोटाइपिकली कैसा बनता है? राउंड बनता है. तो इसीलिए कैपिटल आर एलील क्या हो गई? डोमिनेंट एलील कहलाएगी. इट विल बी कॉल्ड डोमिनेंट एलील. ठीक है,
because it is capable of expressing itself even in the presence of other different allele. दूसरी allele के भी presence में, दूसरी अलग allele के भी presence में, same नहीं है, दूसरी वाली अलग है, तब भी अपने आप को ही express कर रहा है, इस वजह से ये dominant allele हो गया. तो अभी इसी के ही just reverse करके मुझे recessive की definition बताओ. Tell me the definition of recessive allele. जो सिर्फ तभी एक्सप्रेस हो सकती है जब उसके साथ वाली एलील भी सेम हो. तो इस तरह की एलील क्या होती हैं? रिसेसिव एलील्स होती हैं. ठीक है, रिसेसिव एलील का एग्जांपल हो जाएगा स्मॉल आर, स्मॉल आर. क्लियर हुआ? यस मैम. इस तरह की एलील जो कि सिर्फ अपने जैसी दूसरी एलील के साथ ही एक्सप्रेस हो सकती हैं, वो तो रिसेसिव एलील होती हैं. और ऐसी एलील जो अलग दूसरी वाली के भी प्रेजेंस में खुद एक्सप्रेस होती है, दूसरे का इफेक्ट मास्क करती है, वो डोमिनेंट एलील होती है. तो ये दोनों भी आपको पॉइंट्स क्लियर हैं. तो जब आपको ये सब चीजें अब क्लियर हैं, तो आप मेंडल के लॉस पढ़ सकते हो. मेंडल फर्स्ट लॉ, सेकंड लॉ आप समझ सकते हो. ठीक है, अब तो हम मेंडल के वर्क पे चलते हैं कि मेंडल ने क्या वर्क. तो मेंडल, हु वाज मेंडल? यस, मेंडल कौन था? उसने क्या कंट्रीब्यूशन दिया है बायोलॉजी में? मेंडल नोन एज द फादर ऑफ जेनेटिक्स. ठीक है, और उसने किस पे एक्सपेरिमेंट किए हैं? उसने मैम बिकॉज पी प्लांट हैविंग अ मोर कंट्रास्टिंग पेयर्स. एक तो शॉर्ट लाइफ स्पैन, ठीक है, उसका शॉर्ट लाइफ स्पैन है. एक उसका मोर कॉन्ट्रास्टिंग पेयर्स. ठीक है, और कौन से पॉइंट है? मोर कॉन्ट्रास्टिंग पॉलिनेशन के पास कैरेक्टर्स के, मोर कॉन्ट्रास्टिंग पेयर ऑफ कैरेक्टर्स. यस, थर्ड इज रिक्वायर लेस स्पेस. छोटा प्लांट है साइज में, लेस स्पेस भी उसे चाहिए होती है. आराम से थोड़ी सी स्पेस में भी हम उसे ज्यादा नंबर में ग्रो करा सकते हैं. व्हाट एल्स? प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग्स. तो हमारा रिजल्ट शो करने के लिए हमें क्या मिलेंगे? एरर्स भी अगर हो जाए थोड़े बहुत, तो हम उससे उसको उसका एवरेज निकाल के रिजल्ट सही कर सकते हैं. तो प्रोड्यूस लार्ज नंबर, हमारे पास सैंपल साइज बड़ा है, ठीक है, जिसमें ज्यादा नंबर ऑफ सैंपल हम कलेक्ट कर सकते हैं, तो उसमें हमारी एक्यूरेसी बढ़ जाती है चीजों की. तो प्रोड्यूस लार्ज नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग्स. मटर, एक ही फली में कितनी मटर होती है? 5-6 फल मटर होती हैं, मटर के दाने होते हैं एक फली में भी. नेक्स्ट, और क्या? सेल्फ पॉलिनेशन करता है, सेल्फ पॉलिनेटिंग नेचर है. इसका फ्लावर कैसा है? सेल्फ पॉलिनेटिंग टाइप है, बट इजीली क्रॉस पॉलिनेटेड भी हो सकता है. ठीक है, मैन्युअली हम इसको क्रॉस पॉलिनेट करना चाहें तो इट्स नॉट सो डिफिकल्ट. तो इट इज सेल्फ पॉलिनेटिंग इन नेचर, बट कैन बी क्रॉस पॉलिनेटेड, बट इजीली क्रॉस, बट कैन
can be cross pollinated for experiments. ठीक है, but can be cross pollinated also. तो जब हम इसमें experiments कर रहे हैं तो हम इसे cross pollination भी कर सकते हैं आराम से. तो इस तरीके से 5 आपके पॉइंट्स बन जाते हैं कि आप पीज ही क्यों चुनी, क्योंकि उसकी लाइफ स्पैन शॉर्ट है, जल्दी से अपनी लाइफ साइकिल पूरी करती है, हमें आउटकम देती है, प्रोजेनीज देती है जनरेशन आफ्टर जनरेशन, हम लार्ज नंबर ऑफ प्रोजेनीज हमें मिल सकते हैं उससे. देन उसके अंदर 7 पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं, देन लेस स्पेस में भी ग्रो हो जाता है. क्रॉस वैसे तो सेल्फ पॉलिनेटेड है, पर क्रॉस पॉलिनेटेड भी हो सकता है. ठीक है, तो क्वेश्चन अगर आ जाए कि वाई मेंडल जो पी प्लांट, तो यही इसका आंसर है. अब उसने किस तरीके से किया एक्सपेरिमेंट, हाउ ही डिड एक्सपेरिमेंट, व्हाट आर द स्टेप्स. तो मेंडल्स एक्सपेरिमेंट, नेक्स्ट टॉपिक विल बी मेंडल. तो सबसे पहले उसने मेंडल ने मोनो हाइब्रिड क्रॉस किया, मतलब उसने सिंगल कैरेक्टर को लेकर क्रॉस किया. तो फर्स्ट मेंडल डिड मोनो हाइब्रिड क्रॉस, मोनो हाइब्रिड क्रॉस. मोनो हाइब्रिड क्रॉस क्या होता है, यहाँ पे हमें ये भी पता होना चाहिए. व्हाट इज मोनो हाइब्रिड क्रॉस, हाउ विल यू डिफाइन मोनो हाइब्रिड क्रॉस. यस, क्या समझ में आ रहा है वर्ड से, वर्ड से मीनिंग समझने की कोशिश किया करो. मोनो हाइब्रिड क्रॉस, तीन वर्ड है इसमें. मैम, इट इज अ क्रॉसिंग बिटवीन टू पेरेंट्स इन विच ओनली वन पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर इज रिक्वायर्ड. यस, इट इज द क्रॉस बिटवीन पेरेंट्स इन विच द वन कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर इज डिफरेंट. Or we have taken parents those differing in only one character. हमने इस तरह के plants लिए हैं, parent plant जो सिर्फ एक ही character में अंतर करते हैं, बाकी सारे character same हैं. तो ऐसा cross क्या कहलाएगा, mono hybrid cross कहलाएगा. ठीक है, cross between two parents. Having only one contrasting character.